હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો હું તમારા માટે આઠમા ધોરણ હિન્દીનું પાર્ટ ટુ ઈદગાહ ફરી પાછી લાવી છું જેથી અમારી ચેનલમાં જોડાયેલા ન હોય તો સબસ્ક્રાઈબ એન્ડ લાઈક કરવું ફરજિયાત છે જેથી અમારો ઓલ વિડીયો તમને મળી રહે અને જો કરેલું હોય તો કોઈ પ્રોબ્લેમ નથી ચલો આપણે આજે આઠમા ધોરણનો બીજો ભાગ ઈદગાહ જોશું જેનો ભાવાજ છે એટલે કે એનો પ્રકાર છે કહાની અને એના કવિ કોણ છે તો કે પ્રેમચંદ

चलो बीजो प्रश्न से सबसे ज्यादा प्रश्न कौन है तो के हामिद हामिद किसके साथ रहता है तो के के दादी मेले में जाने के लिए हामिद के पास क्या नहीं है तो के जूते कौन खुद को समझता है तो के अमीना विकल्प जोशू महमूद ने क्या खरीदा तो सिपाही नूरे ने क्या खरीदा तो के वकील दुकानदार ने चिमटे का मूल्य कितने पैसे बताया तो के छ हामिद का दिल बैठ गया क्योंकि अमाओसे सी चिमटे का दाम छः रुपये था और उसके पास तीन पैसे ही थे हामिद ने चिमटे किसके लिए खरीदा तो के सी तो के दा दिया उसे मां चलो अग्नो विकल्प समीन ने मेले में से क्या खरीदा तो के बी खंजरी मोहम्मूद को उसके पिता ने क्या खाने के लिए दिया तो के केले मोहम्मूद ने कैसे अपना साथी किसे अपना साथी बनाया तो के ए हामिद को चलो यही पाठ ने अपने खाली जगह नु सोलूशन कर सो पहली खाली जगह महम्मूद मोहसिन नूरे समीन खाली जगह पर बैठे थे तो के घोड़े हामिद खाली जगह की दुकान पर रुक जाता है लोहे हामिद ने चिमटा खाली जगह पैसे में खरीदा कितना पैसा के तीन सभी खाली जगह पर शरबत पी रहे तो तो केबील बड़ों की खाली जगह सीधे अल्लाह के दरबार में पहुंचती है दुआए हामिद ने चिमटे को इस तरह कंधे पर रखा मानो खाली जगह है तो के बंदूक खाली जगह के वकील का गौरवमय अंत हुआ तो के नूरे वकील साहब की खाली जगह घोरे पर डाल दी गई है तो के अस्तिय चलो अब हम अपने खरा कोटा જોઈશું પેલું ખરો ઘટ પાઠ મે મલિક કે દેહવાર કા વર્ણન હે તો કે ખોટુ તો સેનું વર્ણન હું ઈદગાર હું તો જે પાઠ નું નામ જ છે ઈદગા કે ઈદગા સે લોટતે લોટતે દોબાર હો જાયેગી તો કે સાચું ईदगाह पाठ के लेखक प्रेमचंद है साचो रमजान के पूरे बीस रोजे के बाद आज ईद आई है तो के खोटू चलो हम आप एक एक वाक्य प्रश्न न जवाब जोशु पहलू रमजान ईद के दिन मुसलमान लोग कहाँ जाते हैं तो कहाँ जाते हैं तो के रमजान ईद के दिन मुसलमान लोग ईदगाह जाते हैं सभी कहाँ जाने की तैयारी कर रहे हैं तो के सभी ईदगाह जाने की तैयारी कर रहे हैं गांव से ईदगाह जाने का रास्ता कितने कोस का था तो गांव से ईदगाह जाने का रास्ता तीन कोस का था चलो चौथा प्रश्न जुशु मामूद और मोहसिन के पास कितने पैसे थे तो के मोहम्मद के पास बारह और मोहसिन के पास पंद्रह पैसे थे हामिद के पिता की मृत्यु कैसे हुई थी तो के हामिद के पिता की मृत्यु हेजे के कारण हुई थी हामिद की दादी का नाम क्या था तो के हामिद की दादी का नाम अमीना था अमीना अपनी कोठरी में बैठी किसे कोस रही थी तो कि अमीना अपनी कोठरी में बैठी अपने भाग्य को कोस रही थी अमीना का दिल क्यों कचोट रहा था तो क्योंकि हामिद को मेले में अकेले भेजना उसे अच्छा नहीं लगता था उसे डर था कि कहीं वह मेले में भी भीड़ में खो न जाए अमीना के पास कितने पैसे थे उसने हामिद को कितने पैसे दिए तो कि अमीना के पास कुल 5 पैसे थे उसने हामिद को मेले में जाने के लिए तीन पैसे दिए थे कितने पैसे दिए थे चलो अपने दसवा प्रश्न के नमाज खत्म होने के बाद लोगों ने क्या किया तो के नमाज खत्म होने पर लोग एक दूसरे से गले मिलकर ईद की खुशी मना रहे हैं एक दूसरे को ईद मुबारक कह रहे थे કે એ લોકોનો તહેવાર એવો છે કે જ્યારે એ તહેવાર સેલિબ્રેટ કરે ત્યારે નમાજ પડીને શું કરે એકબીજાના ઘરે જેવી રીતના આપણે દિવાળીમાં ન્યૂ ઇયરમાં હેપી ન્યુ ઇયર બધાની ઘરે કરવા જાય છે તેવી રીતના તે લોકોનો પણ એ તહેવાર છે ચલો અગિયારનો પ્રશ્ન મોહમ્મદ કા સિપાહી લગ રહ્યા હતા તો કે મોહમ્મદ કા સિપાહી એસા કે જેસે અભી ખાકી વર્દી ઓર લાલ પગડીવાળા કંધે પર બંદૂક રાખે હોય એ માલુમ હોતા हे, जैसे कवायत की प्रश्न हमें हामिद ने मेले में से खरीदा? तो क्या खरीदा क्यों तो हामिद ने मेले में से चिम चिमटा खरीदा क्योंकि तवे से रोटियां उतारते समय उसकी दादी के साथ हाथ जल जाते थे हमें तेरहवा प्रश्न चिमटे से कौन कौन से काम किए जाते हैं तो कि चिमटे से रोटी या तवे से उतार लो चूल्हे में सेक लो कोई आग मांगने आए तो चटपट चूल्हे से आग निकाल कर उसे दे दो जैसे काम किए जा सकते हैं है चिमटा देखकर हामिद ने हामिद के साथियों ने क्या कहा तो कि हामिद के हाथ में चिमटा देखकर मोहसिन बोला यह चिमटा क्यों लाया बुद्धू तो कि इसका क्या करेगा मोहम्मद बोला तो यह चिमटा कोई खिलौना है पची मोहसिन पंद्रह प्रश्न मोहसिन ने भ्रष्टि का अंत किस प्रकार हुआ तो गांव वापस लौटते लौटने पर मोहसिन की बहन दौड़कर आई और उसने मोहसिन से भिस्ति छीन लिया और खुशी के मारे उछले तो मियां भिस्ति नीचे आ, गए गिरे और सुलोक सिद्धार्थ गए अटले की टूटी गयु चलो अबे छेलो प्रश्न छे 16 हामिद ने अपराधी भाव से क्या कहा तो के हामिद ने अपराधी भाव से कहा तुम्हारी उंगलियां तवे से रोटी उतारते वक्त जल जाती थी इसीलिए मैंने लिया है चलो अब प्रश्न के उत्तर आप जोसू तो के पहले प्रश्न सु किए छे के ईद जाने से पहले ही लोग अपना काम क्यों पूरा कर लेना चाहते थे तो के क्योंकि इसगा गांव से तीन कोस की दूरी पर है मतलब बहुत दूर है तो पैदल ही जाना पड़ता था रास्ते में सबसे मिलने और भेटने में काफी समय लगता है दोपहर से पहले लौटना संभव नहीं था बीजो प्रश्न हामीद का वर्णन कीजिए हामीद विषय तुम्हारे લખવાનો છે તો કે हामीद વિશે શું લખશું तो हामिद चार पांच साल का गरीब सूरत का दुबला पतला लड़का है उसके पिता की मृत्यु गत वर्ष हैसे के कारण हो गई थी हामिद अब अपनी बुढ़ी दादी अमीना के साथ रहता है मेले में सभी बच्चों ने खूब खरीदारी की मिठाइयाँ खाई परंतु हामिद ने कुछ नहीं खरीदा यह वह अपनी दादी के लिए वहां से चिमटा लेकर आता है ताकि तवे से रोटी उतारते समय उनकी उंगलियां न जले वह जागरूक व्यक्तित्व वाला लड़का है जे बात में हमीद विषय मधु લખેલું છે તે તમે આમાં લખી શકો એવું નથી કે આમાં છે એટલું જ લખો કોઈ તમને હમીદ વિશે કોઈ અલગ વાક્ય આવડતું હોય તો તમે એ પણ લખી શકો છો હવે ત્રીજો પ્રશ્ન લોગ ઈદગા જાને કે તૈયારી કિસ પ્રકાર કર રહે તો કે રમઝાન કે પૂરે 30 દિનો કે બાદ ઈદગા દિન આયા હે સભી કો ઈદગા જાને કે જલનેથી ક્યોકી apne kutte mein कुर्ते में बटन लगाने के लिए पड़ोस के घर सुई धागा मांगने जा रहा था तो किसी के जूते कडे हो जा गए थे वह उनमें तेल डालकर ठीक कर रहा था कोई अपने बेलों को जल्दी जल्दी सानी पानी दे रहा था इस तरह सभी लोग ईदगाह जाने की तैयारी कर रहे हैं अब चौथा प्रश्न ईदगाह जाने के रास्ते का वर्णन कीजिए गाँव से निकल गए लोग ईदगाह की ओर आगे बढ़ रहे थे बच्चे इतने खुश थे कि दौड़कर आगे निकल जाते हैं फिर किसी पेड़ के नीचे खड़े होकर साथीदारों का इंतजार करते हैं अपने दिवाली में तो खास कर फटाकड़ा फोड़वा और खुश होते हैं रास्ते में बड़ी बड़ी इमारतें थी अदालत कॉलेज और घर आदि थे हलवाइयों की दुकानें खूब सजी हुई थी पांचवा प्रश्न ईदगाह में नमाज की क्या विशेषता है तो कि ईदगाह में सभी लोग साथ मिलकर नमाज पढ़ते हैं। नमाज पढ़ने आए लोगों में कोई धन और पद नहीं देखता वहाँ का संचालन और व्यवस्था सुंदर थी हजारों सिर एक साथ दे में झुक जाते हैं फिर सब एक साथ खड़े हो जाते हैं मानव भ्रातृत्व का एक सूत्र समत्व आत्माओं को एक कड़ी में पिरोए हुए है બધા એકસાથે જાય અને એક જ સાથે ભગવાનને પ્રાર્થના કરે તેવું એમાં કહેવામાં આવ્યું છે ચાલો હવે છઠ્ઠો પ્રશ્ન નું જોશું તો કે મેલેકા વર્ણન કીજી એટલે મેળામાં શું હતું બધું શું થયું એ તમારે વર્ણન કરવાનું છે તો કે મેલે મે દુકાનો કે કતા લગી હુઈ હે હિન્ડોલા લગા હુઆ હે ઉસમે બેઠને કા એક પૈસા લગતા હે ચરખી પર લકડી કે હાથી ઘોડે ઓર ઊંટ છડો સે લટકે હુએ હે ઉસમે એક પૈસે મે 25 ચક્કર કા મજા લે સકતે હે ખિલોને કી દુકાન પર તરહ તરહ કે ખિલોને હે મીઠાઈઓ કી દુકાન પર તરહ તરહ કે મીઠાઈયા હે સાથી લોહે કી ચીજો કુછ ગિલાટ ઓર કુછ નકલી ગહનો કી દુકાને ભી હે ચલો સાતમું પ્રશ્ન છે નુરે કે વકીલ કા વર્ણન કીજી નુરીયે વકીલ લીધા હે તેનુ આપડે વર્ણન કરવા નું છે Okay, नूरे का वकील काला चोगा नीचे सफेद अच्चकन, अच्चकन के सामने की जेब में घड़ी सुनहरी जंजीर हाथ में कानून का पोथा लिए हुए था मालूम होता है अभी किसी अदालत से जीरा या बहस किए चले आ रहा है चलो अब आठ मो प्रश्न जैसो आपासना घना बड़ा टुकमा होता छे चलो हामिद ने खिलोने क्यों नहीं खरीदे तो के हामिद गरीब था उसके माता-पिता मर चुके थे वह अपनी दादी अमीना के साथ रहता था उसकी दादी ने उसे तीन पैसे दिए थे इन पैसों से वह, वह खिलोने नहीं खरीद सकता था क्योंकि वे महंगे थे उसने सोचा एक खिलोने किसी काम में नहीं आते जरा सा पानी लगा लो तो रंग भी नहीं रहेगा हाथ से छुट जाएगा तो चूर चूर हो जाएगा वह खिलौने खरीद कर पैसे बर्बाद नहीं करना चाहता था नवमा प्रश्न હવે છે હામિદ કે દોસ્તોને ક્યાં ક્યાં ખરીદા તો કે હામિદ કે ખીલોને ઓર મીઠાઈએ ખરીદી ને કાફી વર્દી ઓર લાલ ખરીદા લીયા નુરે વકીલ સાહેબ કા ખીલોના ખરીદા ઓર સમીરને એક ખજરી ખરીદી આ હામિદના દોસ્તાર હતા તે એના બધાએ શું લીધું એના વિશે વર્ણન કરવામાં આવ્યું છે હામિદને આપણે ચીમટેકી ક્યાં ક્યાં વિશેષતા એ બતાવી तो लख हामिद ने अपने चिमटे की विशेषता बताते हुए कहा कि उसे कंधे पर रखना तो बंदूक साधु बाबा खंजरी वगड़े एना जी जा चिमटे से मंजरी का काम भी लिया जा सकता है पी हामिद की दृष्टि से वह एक चिमटा मार दे तो सभी के खिलौने की जान निकल जाएगी तो कि कोई ने मारे तो ये खिलौना बजे सु थाए टूटी जाए उसका चिमटा बहादुर शेर है जो आग में आंधी तूफान में बराबर डटा रहेगा चलो अगला प्रश्न घर पहुंच कर नूरे ने वकील का क्या किया और उसका अंत किस प्रकार हुआ तो के नूरे ने दीवार में दो खुटिया गाडी उन पर लकड़ी का पतरा रख कागज का कालीन बिछाया उस पर वकील को रखा और पंखा

अमीना चौक उठी कोई चीज न मिली जो वह चिमटा खरीद लाया कितना बेसमझ है तभी तक उसने को न कुछ खाया न पिया सुबह से भूखा है बुढ़ी अम्मा का क्रोध स्नेह में क्यों बदल गया तो कि जब अमित ने कहा कि तवे से रोटी उतारते समय तुम्हारी उंगलियां जल ना जाए इसीलिए उसने यह चिमटा खरीदा है यह सुनते ही बुढ़ी अम्मा का क्रोध स्नेह में बदल गया हेलो नीचे શું છે પ્રશ્ન નંબર 6 માં જોઈએ તો કે કોણ किसे कहता है चलो કોને કીએ છે એ તમારે જોવાનું છે તો જોઈએ આપણે પહેલું તું ડરના નહીં अम्मा મેં سب سے پہلے જاؤગા હામીદ કોને કીએ છે તો કે દાદી સે કહેતા હે ઠીક ઠીક પાંચ પૈસે लगेंगे લેના લેના હે તો લે લો નહીં તો ચલે બનો દુકાનદારને હામીદ સે કાય यह चिमटा क्यों लाया बुद्धू तो के ने हामिद से कहा है मेरी खंजरी से बद, बदलोगे दो आने की, तो समीन ने हामिद से कहा है, पची सारे मेले में तुझे और कोई चीज न मिली जो यह लोहे का चिमटा उठा लाया, तो के अमीना ने हामिद से कहा है तुम्हारी उंगलियां तबे तो से जल जाती थी इसीलिए मैंने लिए यू कौन बोलू तू

હવે નીચે આવે છે મોહાવરેખા અર્થ લેખા શુદ્ધ બનાવવાનો છે વાક્ય જે અર્થ આપેલો છે તમારે ઈ જ લખવો પડશે અને વાક્ય તમે તમારી રીતે બનાવી શકો છો મોહાવરેખા અર્થ કેટલાય બધા છે આમાં જેથી ધ્યાનથી લખવું કોઈ ભૂલ ન થાય તમે પાછા લખી શકો છો હવે નીચે આપેલું પર પરસે કહાની લીખી એટલે કે જે વાક્ય આપેલા છે એના ઉપરથી તમારે ચલો જવો નીચે એક ફકરો આપેલો છે એના ઉપરથી તમારે જવાબ આપવાના છે આવું ગુજરાતીમાં અને હિન્દીમાં તો ખાસ પૂછાય છે જેથી તમારે આ પણ વાંચી લેવું પરીક્ષામાં આમાંથી ન પણ આવી શકે સ્વાપોથીમાંથી પણ વિડીયોને આપણે અહીંયા વિરામ આપશું જો તમને અમારા વિડીયો બહુ મજા આવતી હોય જોવાની જેથી તમને લખવામાં સરળતા રહેતી હોય તો અમારા વિડીયોને લાઈક એન્ડ સબસ્ક્રાઈબ કરવાનું ભૂલતા નહીં